काफ़ी अच्छे एनिमल्स दिख रहे हैं, काफ़ी अच्छा भी है वो। अभी हमको काफ़ी अच्छे भी पापा के साथ मुझे जाना पड़ेगा। तो बहुत सारे रैबिट्स वापस आ चुके हैं नीचे। अभी हम एग्जिट की तरफ बढ़ रहे हैं। अभी तो हमने 10% ज़ू भी एक्सप्लोर नहीं करा है। हम जैसे जैसे करेंगे हम आपको बताएंगे। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं इस ज़ू में। हमें यहाँ पर एक मिरर में इस टाइप का है, वहाँ पर हम जाएंगे तो बहुत बहुत मज़ा आने वाला है। आप चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारी ये वीडियोस देखना।